You're watching Exposed India. उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सदन में घोषणा करते हुए कहा कि प्रदेश सरकार 20,000 राजनीतिक मुकदमे वापस लेगी। इसी को लेकर विपक्षी दलों ने योगी सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। इससे पहले भी यूपी कोका के विरोध में विपक्षियों ने योगी सरकार पर जमकर हमला बोला था। इसी संबंध में सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन कर यूपी सरकार पर जमकर तंज कसा और कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य पर भी कई गंभीर मुकदमे दर्ज हैं। उनकी फाइल पर कौन दस्तखत करेगा? क्या उप मुख्यमंत्री की फाइल पर मुख्यमंत्री हस्ताक्षर करेंगे? मुख्यमंत्री पर भी गंभीर धाराएं हैं, उप मुख्यमंत्री पे भी गंभीर धाराएं हैं। वही तो हम सोच रहे हैं, साइन कौन करेगा उन फाइलों पर? और ये भी हम बता दें, उप मुख्यमंत्री की फाइल आई तो मुख्यमंत्री नहीं साइन करेंगे। अखिलेश यादव के सवाल पर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने पलटवार किया और सीएम योगी आदित्यनाथ की गैर मौजूदगी में मोर्चा संभालते हुए विरोधियों को कड़ा जवाब दिया। आदरणीय योगी जी की अगुवाई वाली सरकार ने जो भी कदम बढ़ाए हैं उससे बहुत बड़ी संख्या में उनसे जुड़े हुए लोग हो सकता है चिंतित हों, तो उस चिंता से अखिलेश जी तक भी चिंता बढ़ी हो, इसलिए इस प्रकार का बयान दे रहे हैं। और कौन साइन करता है और कौन साइन करेगा उनको इस बात की जानकारी है, इसलिए मैं समझता हूं कि यह जो उन्होंने विषय उठाया है वह तर्कसंगत है। वहीं यूपी कोका को लेकर कांग्रेस विधायक दीपक कुमार सिंह ने योगी सरकार का कड़ा विरोध जताया। इस सरकार के डिप्टी सीएम जो सरकार ने मानक तय किए हैं, इसमें सरकार के डिप्टी सीएम इस यूपी कोका कानून की हर धाराओं को पूरा करते हैं जिससे उनके ऊपर यूपी कोका लग सके। इस सरकार के कई सारे मंत्री और विधायक इस कानून के दायरे में आते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी जाके सदन में कह दें कि सबसे पहली कार्रवाई उनके डिप्टी सीएम पर होगी, हमारे सदस्य जो भी हैं उसको पास कराने पर विचार करेंगे। यूपी कोका और 20,000 राजनीतिक मुकदमे वापस लेने के सरकार के फैसले पर सभी विरोधियों को योगी सरकार को घेरने का मौका मिल गया है। देखना ये है योगी सरकार इन सब का जवाब कैसे देती है। लखनऊ से एक्सपोज इंडिया के लिए विजय त्रिपाठी के साथ शालिनी मौर्य की रिपोर्ट। परंपरा को आगे बढ़ाने का संकल्प है हमारा, क्योंकि आपकी उम्मीद पर टिका है परिवार हमारा। अमर भारतीय एक उम्मीद, जज्बा बुलंद हौसलों का, जज्बा भारत के निर्माण का।